बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मेरे देखने वाले भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मौजूद हूँ शिकारपुर में, अदनान कैटल फार्म में, जहाँ पे ये देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत किस्म के ये बछड़े हैं। ये देखिए, ये सफ़ेद नुकरा है माशाल्लाह, बहुत ही हैवी वेट किस्म का। और भी आपको दिखाते हैं। और ये देखिए माशाल्लाह, ये बहुत ही ज़बरदस्त इनके ये जानवर हैं सारे। ये हमारे भाई हैं अदनान, जिनका ये कैटल इससे फार्म है। बढ़िया दे आजा। बहुत ही वसी रकबे पे है ये कैटल फार्म। ये देखिए साई वाली भी है माशाल्लाह, इन्होंने बहुत ज़्यादा खर्चा किया हुआ है। आपको सब दिखाते हैं। ये अदनान भाई कहते हैं मैं कुछ कह नहीं सकता ना, ये इंटरव्यू देंगे, हाँ, मानने वाले करेंगे। तो थोड़ा सा शर्माते हैं, इसलिए हम खुद ही आपको दिखा रहे हैं और उनका इंटरव्यू नहीं ले सकते। ये देखिए, ये देखिए एक और बछड़ा, ये माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त हैवी वेट है। ये हर साल जाते हैं कराची में बेचने के लिए। इंशाल्लाह इस बार भी ये कराची में बेचने के लिए जाएंगे और हम भी इंशाल्लाह इनके साथ वहीं पे मौजूद होंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया आपको। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, और आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन के नोटिफिकेशन को लाजमी प्रेस कीजिए, ताकि आपको आने वाली वीडियो आसानी से मौसूल हो। थैंक यू।